हेलो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए, हमारे पास एक मोबाइल आया था Realme C31। इसमें प्रॉब्लम आ रही थी। देखिए हमारा जो रिंगर है स्पीकर वो काम नहीं कर रहा था। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ा, मैं अभी इस वीडियो में देखते रहिए, बने रहिए लास्ट तक। मैं बताता हूँ आपको किस प्रकार आपका जो रिंगर है वो 100% जो है काम करने लगेगा। तो फ्रेंड देखिए, मैंने जंपर मार रखे हैं पहले से ऑलरेडी, क्योंकि इसमें बहुत समय लगा था। तो ये देखिए रिंगर का जो माइनस प्लस है, तो देखिए यहाँ से एक पॉइंट देखिए यहाँ पर है, एक पॉइंट ये है। मैं जूम करके आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड देखिए, ये जो हमारे रिंगर का जो जंपर सॉल्यूशन है, ये जंपर यहाँ से एक ये है, एक ये माइनस प्लस। ठीक है, मैंने यहाँ से डायरेक्ट जंपर देकर, ठीक है फ्रेंड, मैंने यहाँ से माइनस प्लस के जंपर देकर यहाँ से सीधे डायरेक्ट पॉइंट पे जोड़ दिए हैं, क्योंकि इसमें एक प्रॉब्लम है बोर्ड में। मैं दिखा देता हूँ अभी। ये देखिए हमारे बोर्ड में जो इसका जो पॉइंट है, रिंगर पॉइंट तो यहाँ पर मिस है, वो टूट गया है। मैं थोड़ा दिखा देता हूँ जूम करके। ये देखिए, ठीक है फ्रेंड, तो मैंने क्या करा, डायरेक्ट इधर जंपर दे दिया है। तो फ्रेंड देखिए, ये हमने यहाँ पे पॉइंट पे, ठीक है, इस वाले पॉइंट पर, इस पॉइंट पे जंपर दे दिए हैं दोनों जगह। हमने डायरेक्ट ही इस लाइन को यहाँ पर जोड़ दिया है, क्योंकि ये जो हमारा बोर्ड है इसमें इसमें इसे लगाने पर हमारे में जो रिंगर की जो सप्लाई थी, एक में शॉर्टिंग प्रॉब्लम आ रही थी, इस वाले में नहीं, सॉरी, इसमें शॉर्टिंग प्रॉब्लम आ रही थी। तो इस चक्कर से मैंने इसमें डायरेक्ट जोड़ दिया है। और ये जो पॉइंट है इसके जिससे टच होता है यहाँ पे रिंगर वाला सेक्शन, ये देखिए मैंने ये दोनों हटा दिए हैं। वैसे आप हटाना चाहो तो हटा सकते हो, नहीं हटाना चाहो तो पत्ते को थोड़ा मोड़ दीजिए, इसको साइड कर दीजिए, ताकि इससे टच ना होए। आप डायरेक्ट इससे जंपर जोड़ दीजिए, जो रिंगर प्रॉब्लम की जो समस्या है आपकी वो 100% जो है सॉल्व हो जाएगी फ्रेंड। मैं अभी आपको चेक करके दिखा देता हूँ। हमारा रिंगर जो है फ्रेंड काम नहीं कर रहा था, एक में सप्लाई आ रही थी लेकिन उसमें भी प्रॉपर तरीके से सप्लाई नहीं आ रही थी। तो इस चक्कर से हमने डायरेक्ट जोड़ के देखा, तो हमारा जो रिंगर है वो काम करने लगा। आपकी भी ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है, रिंगर से समस्या आती है, तो आप यहाँ से डायरेक्ट जंपर दे सकते हैं। ठीक है फ्रेंड। नहीं तो आप यहाँ से नहीं दे पाते हो जंपर, तो आपको क्या करना है, देखिए ये पॉइंट है यहाँ पे, यहाँ से 6 नंबर है, ठीक है, एक एक पॉइंट रिंगर का, और यहाँ से 5 नंबर। ठीक है फ्रेंड, यहाँ से 5 नंबर है, एक पॉइंट इधर से 6 और 7, इधर से 5 और 6। ठीक है फ्रेंड, जो रिंगर का जो जंपर आपको देना है, जैसे आपका बोर्ड यहाँ से, ये तो मेरे निकला हुआ है ऊपर से फ्रेंड, इतने बीच का एरिया आप थोड़ा काट सकते हो कटर से, तब जाके आपका जो ये पॉइंट है डायरेक्ट आप यहाँ से जंपर दे सकते हो उधर। ठीक है फ्रेंड, मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये पहले से ही रिपेयर किया हुआ फ़ोन है। किसी ने कोशिश भी की थी रिंगर चलाने की, लेकिन उसमें काम नहीं बन पाया उससे। मैं भी आपको चेक करा देता हूँ फ्रेंड। तो देखिए फ्रेंड, हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है। ठीक है, तो फ्रेंड आप, तो फ्रेंड आपको इस चीज़ का जरूर ध्यान रखना है। देखिए यहाँ से ये टच ना हो पाए, इससे ये पत्ते को आप मोड़ सकते हो या तो निकाल कर, या इसके जो जहाँ से ये टच हो रहा है रिंगर पॉइंट, उसको आप निकाल सकते हो, ताकि टच ना हो इससे। ठीक है, डायरेक्ट जंपर देना है आपको यहाँ से, इधर से कोई आपको वो नहीं करना है। ये पत्ता आप थोड़ा सा जो है इधर से टच हो, लाइन जो है इसकी सप्लाई जो है टच नहीं होनी चाहिए यहाँ पर, नहीं तो आपकी जो रिंगर प्रॉब्लम है सॉल्व नहीं होगी। मैंने आपको जंपर बता दिए हैं, अगर सप्लाई नहीं आती है तो आप देख सकते हैं चेक करके एक बार। ठीक है फ्रेंड, और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करना फ्रेंड, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।